तुम्हाला चला रेडी रेडी। नमस्कार, आई एम कमांडर अशोक राव। वी आर प्रोटेस्टिंग हियर इन फ्रंट ऑफ द EPFO's रीजनल ऑफिस एट अकोला एंड हियर वी आर प्रोटेस्टिंग अगेंस्ट द एट्रोसिटीज ऑफ EPFO। थिंग इज लाइक दैट, वन on one hand the honorable prime minister has promised us that our demands will be fulfilled, however the EPFO last 1 year is continuous doing his notorious activities. He is stopping, keeping obstacles in our way. He is always he had been a notorious organization. The Supreme Court had ordered higher pension. He had made a letter for implementation of higher pension, and then after 4 years he kept that letter in abeyance. That means he is not even obeying the Supreme Court's orders. He is working on his own. There is nobody to supervise him. It's a very unfortunate. And not only that, the labor secretary who is responsible for the welfare of labor, he himself doesn't know what this scheme is. The honorable prime minister made committee on labor of a parliamentarian, 31 parliamentarian, but this gentleman, the labor secretary, he misled them, and he says this, why to give these people pension, why not to give everybody? We are not against anybody, but tell me, if we have contributed throughout our life for this pension, and then you are comparing this pension and these people with everybody, this is a ignore nonsense by the Secretary of Labor. We protest this, we condemn this, and we request the authorities to check these bureaucrats who are doing it on purpose. They want to create this divide between citizens. They want to create atmosphere against the government. They want people to go to court. They want to have dissatisfaction among the people against the ruling government. This is something which is not less than any urban naxalism. This is what I want to say. And therefore we are protesting this. This protest is not only for here. This is all over India, from Kashmir to Andaman Nicobar, every place where there is a EPFO office, we are protesting against it. Thank you very much. Commander sahab aage badho, hum tumhare saath hai. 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 NSC jindabad, NSC jindabad, NSC jindabad, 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 NSC jindabad, jindabad, jindabad. We want justice. नहीं किसी से भीख मांगते, हम अपना अधिकार मांगते, नहीं किसी से भीख मांगते, हम अपना अधिकार मांगते। थैंक यू। स्टार्ट। आज हम EPS 95 के राष्ट्रीय संघर्ष समिति की ओर से अकोला के क्षेत्रीय कार्यालय के सामने EPFO के जमा हुए हैं। आज सिर्फ ये आंदोलन यहाँ पे नहीं बल्कि पूरे हिंदुस्तान में हो रहा है, कश्मीर से लेकर अंडमान तक पूरे देश में ये आंदोलन, जितने EPFO के ऑफिस हैं उनके सामने ये प्रोटेस्ट हो रहा है। इसका कारण ये है कि हमें एक तरफ तो प्रधानमंत्री जी ने आश्वासन दिया हमारा काम करने के लिए, लेकिन उसकी प्रोसीजर में उसके एक साल हो गया, लेकिन जो अधिकारी लोग हैं, जो EPFO है, वो इतनी चाले चल रहा है, हमारे उनके पास 5.7 लाख करोड़ होने के बावजूद वो बार बार बोलते हैं कि गवर्नमेंट को इतना खर्चा आएगा, तो हमारा पैसा कहाँ गया, उसके बारे में वो बात नहीं करते। दूसरी बात, सुप्रीम कोर्ट को एक तरफ से वो दिखाते हैं कि हम आपका आदेश जो हायर पेंशन का है उसको लागू कर रहे हैं, और फिर सुप्रीम कोर्ट के इस आदेश को लागू करने के लिए जो सर्कुलर इन्होंने बनाया, उस सर्कुलर को 4 साल के बाद आज अबेंस में डाल दिया। इसका मतलब इन पर कोई किसी का अंकुश नहीं है, ये बिल्कुल एक प्रकार के स्वैर हैं,
एक प्रकार के वो अपने आप के मुख्तियार है, ये इसका हम विरोध करते हैं। यहाँ तक ही नहीं तो हमारे जो लेबर सेक्रेटरी है वो भी, आप जानिए जो पार्लियामेंट्री कमेटी प्रधानमंत्री जी ने बनाई, उनको गलत इन्फॉर्मेशन देते हैं, और गलत इन्फॉर्मेशन ऐसी कि उनको ये भी मालूम नहीं ये कॉन्ट्रीब्यूटरी स्कीम है। जब वो बताते हैं पार्लियामेंट्री कमेटी को कि इनको ही क्यों सारी सभी वृद्धों को पेंशन दो, हम उसके लिए ना नहीं कहते दो, लेकिन हमारे कॉन्ट्रीब्यूशन के बारे में बात करो। ये आंदोलन कॉन्ट्रीब्यूशन के लिए है, कॉन्ट्रीब्यूट जिन्होंने किया है उन लोगों के पेंशन की बात हो रही है, ना कि पूरी दुनिया की। तो ये लेबर सेक्रेटरी जो है उनको ये तक मालूम नहीं कि ये स्कीम कॉन्ट्रीब्यूटरी स्कीम है, ये गलत इन्फॉर्मेशन देके पार्लियामेंट्री कमेटी को, पार्लियामेंट्री कमेटी ऑन लेबर को उन्होंने मिसगाइड किया है। इनके ऊपर कार्यवाही होनी चाहिए, हमारी मांग है, और ईपीएफओ के ऊपर अंकुश होना चाहिए। कोई सार्वभौम सत्ता लेके नहीं बैठा है ये लोकतंत्र में, उसके ऊपर भी कुछ लोग हैं, उन्होंने इस पर ख्याल देना चाहिए। इसके लिए हमारा आंदोलन है, इसके लिए हमारा प्रोटेस्ट है। धन्यवाद। वीडियो करूँ हाँ आता था। हम सब एक हैं, हम सब एक हैं, नहीं किसी से भीख मांगते, हम हमारा अधिकार मांगते, नहीं किसी से भीख मांगते, हम हमारा अधिकार मांगते, नहीं किसी से भीख मांगते, हम अपना अधिकार मांगते। वी वांट जस्टिस, वी वांट जस्टिस, वी वांट जस्टिस। कमांडर साहब आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। कमांडर साहब आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। नहीं किसी से भीख मांगते, हम अपना अधिकार मांगते, नहीं किसी से भीख मांगते, हम अपना अधिकार मांगते, नहीं किसी से भीख मांगते, हम अपना अधिकार मांगते, नहीं किसी से भीख मांगते, हम अपना अधिकार मांगते। वी वांट जस्टिस, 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 वी वांट जस्टिस। कमांडर साहब आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। कमांडर साहब आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। कमांडर साहब आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं।